अब इधर से मैक्सिमम ज़्यादा रहेगा ना, पूरा बस पूरा ड्राइव करो। चलिए ठीक है ना, चलो सर लीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए बस। थोड़ा लूज रखिए, सांस लेके छोड़िए, सांस लेके छोड़िए। लूज रखिए बिल्कुल। ये इसे सीधा कर लीजिए। लूज रखिए, सांस लेके छोड़िए। दोनों क्रॉस कर लीजिए फिंगर इसमें, हाँ ये करके यहाँ रख लीजिए। थोड़ा सा 2-4 कदम टहल लिए। क्या हुआ? अभी तो कुछ कराएंगे। चलिए अभी 10 का और लीजिए, ठीक हो जाओगे बिल्कुल। पीछे देखो आप उधर की, बहुत सारे लाइन में। उठ जाइए, घुमा के दिखाइए, घुमा के दिखाओ।